बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द फाइनल लेक्चर ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग 1 सीएससी 291। एंड इन टुडेज लेक्चर वी विल बी हैविंग गोइंग थ्रू अ क्विक ओवरव्यू ऑफ द कोर्स एंड वी विल सी एट ऑल द टॉपिक्स दैट वी हैव कवर्ड एंड वी विल यू नो वेरी ब्रीफली डिस्कस ईच टॉपिक एंड ट्राई टू figure out that what we have learned throughout this course of Software Engineering 1. So first of all, before we get to those individual topics, let's quickly go through that what we have covered. So we started off in the first lecture. We introduced that what do we mean by software engineering, and we defined that people thought that when we engineer products, so the failure rate in engineered product is relatively less than software, because the software, they used to overrun time, they used to overrun cost. So we wanted to make come up with an approach where we can create these products successfully. We can create these products on time. We can create this product in the budget that we have allocated for them. So for that, we thought we need an approach which would be an engineered approach, which would be a systematic approach where we define some steps, and when we follow those steps, so we would have a product which would be developed on time and which we will be developed under the budget that we have actually allocated for that particular project. Following that, our introductory lecture, we discussed software process models. First of all, we defined what a software process model is, and then we discussed two kind of models, two categories of models. The first one was traditional process models, and then we looked at agile process models. And on the basis of these process models, we knew one thing, that whatever the model is, even if it's a traditional process model, if it's a agile process model, then the construction of any software, it can be decomposed into distinct phases. Now those phases, they can be sequential, they can be parallel. And what are those phases? We figured out that you need to gather requirements, which is called the analysis phase, and then you need to design the product, and then you need to implement the product, and then you need to test the product, and when you have tested the product, you need to actually deploy the product. And throughout all these phases, we knew that we need to maintain quality. And that actually told us, what are the things that we need to cover. So in terms of analysis phase, we started with, we defined that what is a proper way or what is a proper approach of gathering requirements from the customer. So we discussed a technique which we called requirement engineering. And so we said, first of all, we defined what do we mean by requirement engineering, and the definition is actually similar, or it is derived from the definition of software engineering, that requirement engineering gives us an engineered approach to gather requirements. Where we said, we have divided requirement gathering in some steps, where we start from inception, we do elicitation, we do elaboration, we do specification, we do negotiation, and we basically control the changes in the requirements. Or within the requirement engineering, we said that we create different kind of models, specifically at the elaboration phase. And those were four kinds of models. We said that we create scenario-based models, we do class-based modeling, we do flow-oriented modeling, and then we do behavioral modeling. Following that, at this stage, at this analysis stage, we realized that within those different categories of models, scenario-based models, behavioral models, and the class models, we create different kind of diagrams. And there are different computer-aided software engineering tools which are used, or which provide notation, or which provide different guidelines for creating those kind of diagrams. And one of the most standard one is the UML, Unified Modeling Language, is a language that is an industrial standard, or that is a de facto standard for most of these diagrams. So we discussed from UML's point of view that what are the elements involved in all of these diagrams. So in regards to that, we covered the use cases and the elements involved in a use case. We covered activity diagrams, system sequence diagrams, collaboration diagrams, data flow diagrams, class diagrams, and then we covered CRC modeling. So following that, when we went through the UML notations of each of these diagrams, we basically thought that we have actually gone through the analysis, or we have actually have some kind of an understanding that how we can gather requirements, or how we can conduct analysis when we have to make a certain product, which is basically then we move to the next phase, which was design. Okay, we are doing analysis of the product, but we need to design the product. So design is very important, that if your design is not good, that product won't be good. And your good design would mean that a product would be better. So we started our design series of lecture with our introduction to design. We discussed various design concepts. And then we, on the basis of that, we saw design is actually a continuation from analysis phase. Okay, and the different diagrams that we produce at the analysis phase, they are actually helpful, and they are used in creating different design artifacts. Okay? We divided the design
software design into four basically distinct steps. We said we create architecture design, we do object and class design, we do user interface design, and there is another category which we do data structure design, which we actually not covered in this course because we thought that would be covered in your data structures course because you will be taking a whole complete course of data structures. So we left it for that. And then we, following the design phase, is the implementation stage. Okay, where you actually write the code, and you know, on the basis of your design, you basically start implementation. And again, implementation, we skipped implementation because that will be covered in your other courses, your introduction to programming, your object-oriented programming, your data structure, your algorithms, and that will be covered in basically those courses. So then we moved on to another very important topic of software engineering, which was software testing. That you have created the product, now how you will test the product. And then we discussed why testing is important, why do we test the product, why we need to do that. We identify the goals of testing. In testing, specifically, we went through different testing levels, and then we defined what are the different testing methods and techniques. In terms of that, we discussed black box testing, white box testing. We defined how we can write test cases, and we briefly went through the debugging process. Okay, and then one of our very interesting topics was software quality assurance. And again, SQA is a very huge field on its own. I mean, all of these fields, requirement engineering, design, and even individual topics within these fields, they are very big topics on their own. But we went through a very quick review of software. What do we mean by software quality assurance? And we identified, we defined different quality concepts. And we said that every company, even if every software, every organization or every software producing company, whether they agree to it or not, they do try to ensure that they are producing products which are of acceptable quality to their customer. And then we discussed various techniques where we can actually come up with numbers for different quality attributes, which fall under the category of statistical SQA. And then in our last lecture, which was our previous lecture of this course, or the second last lecture of this course, we discussed the component and deployment diagram. Because if you remember, the final stage of the of a software process model is actually deploy and support to the customer. We didn't discuss support, but we discussed deployment diagrams. And where we said that deployment diagram kya hoti hai, ke deployment diagram actually shows the environmental view of the product, or it gives you the runtime environment, or it gives you the hardware implementation point of view. Se aapko batati hai ki aapki, when the product will be deployed at the customer side, what will be the kind of nodes that will be used there, or un nodes ke darmiyan communication kaise hogi, or jitne bhi hamare components runtime ke upar, nodes ke upar use honge. So we draw those components as well when we create the deployment diagrams. And those components there, they belong to those nodes. Okay, Jay. So let's go through these different topics individually. So in terms of the traditional software process models, we covered four models. We started our discussion with a very basic, with the first model that was proposed, which was waterfall model. और वाटरफॉल मॉडल के हमने अंदर कहा कि जो सारे आपके स्टेप्स होते हैं, इट अज्यूम्स दैट एवरीथिंग इज इन अ सीक्वेंस, दैट यू डू रिक्वायरमेंट गैदरिंग और यू डू एनालिसिस, देन यू डू डिजाइन, देन यू डू इंप्लीमेंटेशन, देन यू डू टेस्टिंग, एंड फाइनली यू हैव दिस डिप्लॉयमेंट. ठीक है. सो एंड देन वी सेड कि देयर आर डिफरेंट प्रॉब्लम्स विद इट. ठीक है, कि इट इज नॉट नेचुरल that you gather all the requirements and then only then start the design. Okay? So basically we realized that things, they need to be in a certain sequence. Okay? So it cannot be that you have all the requirements and then you start design. Okay? So things go in parallel. And then we identified that there are a lot of drawbacks. What are the drawbacks? Normally, customer would come back to you again and again and they would say, "Gee, I want to change some requirements. Okay? I want a certain change in the product." Now the waterfall, once you have completed the requirement analysis stage, so this doesn't allow you to go back. Okay? This was one of the problems with the waterfall model. Okay? And then we discussed few other models. We discussed a new variation of waterfall model, which actually allows you to, allows feedback in the waterfall model. Okay. And then we discussed another kind of model, jisko humne kaha incremental model. Incremental model ke andar humne kaha ki you develop, it's basically similar to waterfall model, lekin you divide the development into various increments. Aur har increment ke liye aapki kya hoti hai? You have analysis, you have design, you have implementation, you have testing, and then you have deployment to the customer. Theek hai? Aur hum kehte hain ki ji ek increment ke andar hum isme wapas nahi aa sakte. We cannot do that. Theek hai? Agar isme humne koi kaam sahi nahi kiya ya customer want a change in the product, the wo cheez nayi increment mein hogi. So this was, let's say, increment 1, and this was increment 2. And we can divide the product into different increments, or development into different increments.
और हर इंक्रीमेंट के बाद वी प्रोड्यूस समथिंग दैट इज एक्चुअली फंक्शनल, ठीक है, वी और गिव यू न्यू फंक्शनैलिटी टू द कस्टमर, दैट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ द इंक्रीमेंटल मॉडल. अनदर टाइप ऑफ मॉडल दैट वी कवर्ड दैट वॉज स्पायरल मॉडल. स्पायरल मॉडल हमने कहा कि जी स्पायरल मॉडल इस तरह होता है कि स्पायरल मॉडल के अंदर हम इसको डिफरेंट फेजेस के अंदर डिवाइड कर देते हैं, ठीक है, और एक्चुअली इट शुड बी हेयर, डिफरेंट फेजेस के अंदर डिवाइड कर देते हैं. और स्पायरल मॉडल के अंदर जो डिस्टिंक्ट काम हम करते हैं वो हम क्या करते हैं कि हर स्पायरल के अंदर वी डू रिस्क एनालिसिस, ठीक है. रिस्क एनालिसिस इज सेंट्रल टू स्पायरल मॉडल, कि वी ट्राई टू डू अ रिस्क एनालिसिस कि जी हमने ये डिसीजन लिया था, इस डिसीजन की वजह से हमारे पूरे प्रोडक्ट के ऊपर क्या रिस्क पड़ेगा. सो वी डू रिस्क एनालिसिस इन एवरी साइकिल ऑफ द स्पायरल मॉडल. ओके जी, एंड देन वी डिस्कस अनदर प्रोसेस मॉडल इन टर्म्स ऑफ ट्रेडिशनल प्रोसेस मॉडल, जिसको हमने कहा था दैट इज प्रोटोटाइप मॉडल, ठीक है जी. और ये प्रोटोटाइप मॉडल क्या था, पहली बात तो ये कि व्हाट इज अ प्रोटोटाइप. तो हमने प्रोटोटाइप को डिफाइन किया था कि एट टाइम्स पीपल आर द रिक्वायरमेंट इंजीनियर्स व्हेन दे गो फॉर एनालिसिस, व्हेन दे गो फॉर रिक्वायरमेंट गैदरिंग, तो जो कस्टमर होता है कई दफा कस्टमर एक्सप्रेस ही नहीं कर पाता कि व्हाट डज ही वांट, ठीक है, बिकॉज मे बी ही इज नॉट अ कंप्यूटर लिटरेट, ठीक है, लेकिन ही वॉन्ट्स टू ऑटोमेट हिज हिज बिजनेस प्रोसेसेस, ठीक है. सो दे बेसिकली से एट टाइम्स कि जी हमें आप कोई प्रोडक्ट लाकर दिखाएं, ठीक है. सो दैट इज वॉट अ प्रोटोटाइप इज, दैट यू मेक समथिंग विच इज विच एसेंशियली डज नॉट हैव ऑल द फंक्शनैलिटीज बट इट गिव्स अ रफ इंटरफेस और इट इट एंड यूज इट एज अ टूल. आप कस्टमर को जाके दिखाते हैं, कस्टमर कहते हैं जी ये है, सो टेल अस व्हाट डू यू वांट फ्रॉम दिस, व्हाट आर द फीचर्स दैट यू आर लुकिंग फॉर इन यू नो, सो वी हैव दिस, व्हाट एल्स डू यू वांट, और यू नो व्हाट आर द थिंग्स दैट यू वांट फ्रॉम दिस. सो द कस्टमर वुड से ओके जी आई वांट दिस एंड दिस एंड दिस एंड दिस. सो उस प्रोटोटाइप बेसिस के ऊपर इट हेल्प्स यू इन गैदरिंग रिक्वायरमेंट्स, एंड बिकॉज दैट प्रोटोटाइप इज ओनली मेंट टू गैदर रिक्वायरमेंट्स, सो एट टाइम्स द पीपल हु डेवलप दैट प्रोटोटाइप दे डू नॉट पुट लॉट ऑफ एम्फेसिस ऑन a good design in terms of creating that prototype. So normally we call that prototype a throwaway prototype. So on the we create a prototype, we get the requirements, and then we start development. So those were the traditional process models that we covered. Following that, we covered few other kind of process models jinka humne naam diya agile process models, theek hai, jinka naam hai agile. Aur we okay, and then first of all in terms of agile process model, we defined what do we mean by agility. Humne kaha ji agility ka matlab ye hai कि द प्रोडक्ट्स हु आर वेरी रिएक्टिव टू चेंजेस, ठीक, यानी कि जैसे ही चेंज आती है वो उसको अकोमोडेट कर लेते हैं, ठीक है. सो हमने कहा कि ये जितने भी एजाइल प्रोडक्ट प्रोसेस मॉडल हैं दे आर वेरी अकोमोडेटिंग, ठीक है, एंड दे एक्चुअली आर वन ऑफ द मोस्ट यूज मॉडल्स दीस डेज, क्योंकि लॉट ऑफ पीपल यू नो पीपल हैव क्रिएटेड स्पेशली इन टर्म्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट, स्पेशली इन टर्म्स ऑफ पाकिस्तान, वेयर देर आर वेरियस स्मॉल स्पेन ऑफ कंपनीज, एंड व्हाट दीज कंपनीज डू दे गेट प्रोडक्ट्स फ्रॉम एलांस, सो दे हैव वेरी क्लोज कनेक्शन विद द कस्टमर. So the customer is usually sitting on the Skype and they tell them, you know, different requirements, and then they produce the product, they go back and tell the customer, we have made this, and the customer will tell them, okay, ab iske andar ye feature dale. So customer actually gives them small increments, aur har increment ke baad you get feedback from the customer. So that is what agile is all about. That, so the focus on agile is actually on implementation. Theek hai? The focus is on implementation, and agile is basically incremental model. Lekin the size of the increment is very small. Theek hai? And our focus is on implementation, and we do not create a lot of formal documents. So we do a minimal design. Okay. Or in terms of agile, we covered two process models. हमने कवर किया extreme programming, and the other one that we covered that was Scrum. ठीक है. और हमने देखा कि इन दोनों के agile process models के कुछ principles होते हैं. So one of the most important principle is that it needs huge customer involvement. ठीक है. अगर आपके पास customer आपका available नहीं है, तो आपका agile model fail हो जाएगा. ठीक है. इसी तरह ये जो एजाइल प्रोसेस मॉडल्स होते हैं, इट इंश्योर्स के पीपल नॉट प्रोसेस. ठीक है, कि आपने लोगों को ज्यादा इंपॉर्टेंस देनी है. यू आर नॉट फॉलोइंग सर्टन प्रोसेसेस. जिस तरह आपका रिक्वायरमेंट एसआरएस बनाने को कोई बड़ा सा प्रोसेस फॉलो नहीं कर रहे, ठीक है, और आप लोगों को काम एलोकेट करने के लिए भी कोई प्रोसेस नहीं फॉलो कर रहे, ठीक है. यू आर डूइंग इट, लेकिन योर एम्फेसिस इज मोर ऑन पीपल. यू आर ट्रस्टिंग, यू आर पुटिंग मोर ट्रस्ट ऑन पीपल. ठीक है, और हमने इन दोनों के अंदर देखा था कि लॉट ऑफ फोकस इज ऑन द इंडिविजुअल्स. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल यू हैव अ टीम ऑफ 5 पीपल and you trust all of them. अगर एक बंदा कहता है जी आई कैन डू दिस पर्टिकुलर टास्क इन दिस मच टाइम, तो हम कहते हैं कि जी ओके, और ये काम हम उसे असाइन कर देते हैं. ठीक, अच्छा, इन दोनों के अंदर कॉमन चीजें क्या, एक्सट्रीम प्रोग्रामिंग के अंदर हमने देखा था कि द साइज ऑफ इंक्रीमेंट इज मैक्सिमम साइज ऑफ इंक्रीमेंट इज 15 days. स्क्रम के अंदर हमने देखा था वो 30 days है. स्क्रम के अंदर एक इंक्रीमेंट को हम कहते हैं स्प्रिंट. ठीक है, इसके अंदर एक इंक्रीमेंट को हम कहते हैं एक यूजर स्टोरी को हम कहते हैं कि हम एक इंक्रीमेंट में कर रहे हैं. ठीक है जी, और फिर हमने देखा कि दोनों के अंदर एक और डिजाइन प्रिंसिपल होता है विच सेज कि कीप इट सिंपल, यानी कि डिजाइन जो है वो मिनिमल डिजाइन हमने करना है, क्योंकि हम डिजाइन
मिनिमल क्यों करते हैं, क्योंकि दिस मॉडल्स दे बिलीव कि चेंज तो आनी ही आनी है. सो इफ यू पुट लॉट ऑफ एफर्ट ऑन डिजाइन और बाद में चेंज आए और आपका डिजाइन सारा फेल हो जाए तो व्हाट्स द पॉइंट. ठीक है, लेकिन एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, इवन दो द साइज ऑफ इंक्रीमेंट्स इज वेरी स्मॉल, हर इंक्रीमेंट के बाद दीज मॉडल्स रिक्वायर दैट यू गिव समथिंग फंक्शनल टू द कस्टमर. आफ्टर एवरी इंक्रीमेंट यू शुड प्रोवाइड समथिंग टू द कस्टमर दैट इज एक्चुअली फंक्शनल. ओके जी, सो यू हैव यूजर स्टोरीज, यू हैव स्प्रिंट्स, और हमने देखा कि इनके अंदर इंक्रीमेंट्स का साइज क्या होता है. ओके जी, सो फॉलोइंग दैट वी स्टार्टेड आवर डिस्कशन ऑन द स्पेसिफिकली ऑन द एनालिसिस फेज. ठीक है जी, एनालिसिस फेज के अंदर हमने कहा कि जी बेसिकली व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू गो एंड गैदर रिक्वायरमेंट्स फ्रॉम द कस्टमर. और हमने कहा कि जी देर इज अ प्रॉपर वे ऑफ गैदरिंग रिक्वायरमेंट्स. ठीक है, देर इज अ सिस्टमैटिक वे ऑफ गैदरिंग रिक्वायरमेंट्स विच इज डिफाइंड एज रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग. और रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग को हमने कहा जी सात डिफरेंट डिस्टिंक्ट टास्क में आप स्टेप्स में आप डिवाइड कर सकते हैं. हमने कहा जी पहला इसका एक टास्क हो सकता है जिसे हम कहते हैं इंसेप्शन. ठीक है, इंसेप्शन के बाद हमने कहा एक और फेज होती है जिसे हम कहते हैं एलिसिटेशन. एलिसिटेशन के बाद एक और होती है जिसे हम कहते हैं एलैबोरेशन. और एलैबोरेशन के बाद आपकी होती है जिसे हम कहते हैं स्पेसिफिकेशन. स्पेसिफिकेशन के बाद आपकी होती है शायद निगोशिएशन. एंड देन यू हैव अ स्टेज विच वी कॉल वैलिडेशन. एंड देन फाइनली यू डू रिक्वायरमेंट्स मैनेजमेंट एज वेल. ओके जी, हमने कहा कि जी अगर आप रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग को इन डिस्टिंक्ट स्टेप्स को फॉलो करें तो यू वुड बी इन अ बेटर पोजीशन और यू वुड गेट द रिक्वायरमेंट्स विच वुड बी नॉट वेरी एम्बिगुअस. ठीक है, और इंसेप्शन के अंदर वी सेड कि व्हाट डू वी मीन बाय इंसेप्शन. सो इंसेप्शन कंसिस्ट ऑफ सेट ऑफ क्वेश्चंस. ठीक है, तो पहला काम हम इंसेप्शन के अंदर क्या करते हैं कि दिस इज फर्स्ट ऑफ ऑल सेट ऑफ क्वेश्चंस एंड वी ट्राई टू आइडेंटिफाई कि हु इज द कस्टमर एंड वी आइडेंटिफाई स्टेक होल्डर्स. ठीक है, at end users, and we try to identify goal of the product कि ये काम करने क्यों जा रहे हैं. ठीक है, then in terms of elicitation के point of view से we said कि elicitation means कि to get something out from somebody, कि आपने end user से जाके चीज़ें उगलवानी है, आपने उससे पूछना है कि यार ये product तुम लोग कैसे use करते हो. and we said at the time कि elicitation is one of the most difficult task to get something out of people, that is not very easy. At times people are not good at expressing themselves, at time it's not, you might not be asking the right questions. So you need to create an environment where you break this ice and you get people talking to each other. And ideally the best way of eliciting requirement is that you gather a sample of different categories of end users, you put them together in a room and you start eliciting requirements. And in regards to that, we basically covered two techniques. Ek ko humne kaha tha ji collaborative requirement gathering aur dusri technique ko humne kaha tha quality function deployment. So those are the two techniques that we discussed in terms of elicitation. फॉलोइंग एलिसिटेशन हमने कहा जी जो तीसरा फेज रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग का होता है दैट इज कॉल्ड एलैबोरेशन. सो व्हाट डू वी डू इन एलैबोरेशन, व्हाट एवर वी हैव एलिसिटेड इन द एलिसिटेशन स्टेज, हमें जो जो चीज़ें पता लगी वी ट्राई टू एलैबोरेट ऑन देम, वी ट्राई टू पुट देम राइट, वी ट्राई टू एलैबोरेट देम, वी ट्राई टू फॉर्मली डिफाइन देम. ठीक है, and in terms of elaboration we said ke elaboration phase is one of the most detailed phases of requirement engineering. aur elaboration ke andar we create different kind of models aur un models ki humne char categories bana di. we humne kaha ke ji ek tarah ke model hote hain unko hum kehte hain scenario based models, then we have behavioral models, then we have class based models aur humne kaha ke hamare ek hote hain flow oriented models. okay ji, aur un models ko humne kaha ke ji hum different tarah ki diagrams banate hain which we'll get to that. अच्छा, फॉलोइंग दैट हमने कहा कि जी एक स्पेसिफिकेशन स्टेज होती है और इस स्पेसिफिकेशन स्टेज के ऊपर एक्चुअली आप रिक्वायरमेंट्स को लिखना शुरू कर देते हैं. यू स्टार्ट स्पेसिफाइंग द रिक्वायरमेंट्स और दिस इज अ स्टेज जहाँ पे आपकी पहली दफा हम कहते हैं ना जो सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट, दिस इज अ स्टेज एक्चुअली वेयर दिस डॉक्यूमेंट इज प्रोड्यूस्ड. सो स्पेसिफिकेशन इज द स्टेज वेयर वी क्रिएट दिस डॉक्यूमेंट दैट वी ऑफन यू गाइस मस्ट हैव हर्ड ऑफ विच इज कॉल्ड सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट. सो दैट इज अ स्टेज जहाँ पे हम रिक्वायरमेंट को लिखना शुरू कर देते हैं और जहाँ पे हम रिक्वायरमेंट को लिख लेते हैं. Following that, there is a stage जिसे हम कहते हैं negotiation. ठीक, negotiation is a stage where आपने requirement लिख ली होती है, आपको customer ने बताया होता है कि जी ये product ये काम आपने हमें इतने अरसे में करके देना है और आपको कुछ requirements के अंदर conflict नज़र आता है, तो that is a stage. इन reasons की वजह से you realize कि you need to go back and talk to the customer. And when you, so the purpose here is that you want to negotiate with the customer. आपको लगता है कि यार ये काम बहुत ज़्यादा है,
ठीक है, या तो आप कहते हैं इसका टाइम कम है या पैसे कम, सो यू बेसिकली, और यहाँ आपको जो कन्फ्लिक्टिंग रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो यू गो एंड टॉक टू योर कस्टमर एंड टेल हिम कि यार वी शुड डू इट दिस वे और दैट वे, ठीक है, सो वी बेसिकली ट्राई टू गो एंड ट्राई टू क्रिएट अ विन विन सिचुएशन वेयर कस्टमर इज हैप्पी एंड यू आर ऑल्सो हैप्पी। फॉलोइंग दैट इज अ वैलिडेशन स्टेज। वैलिडेशन ये कहती है कि आप कस्टमर से रिक्वायरमेंट को वैलिडेट करवा लेते हैं, आप कहते हैं जी ये निगोशिएशन भी हो गई, अब ये मेरी फाइनल रिक्वायरमेंट्स हैं, प्लीज गो थ्रू देम एंड टेल मी कि दिस इज व्हाट यू वांट, ठीक है, एंड दिस स्टेज इज वेयर नॉर्मली द रिक्वायरमेंट साइन ऑफ ऑल्सो टेक प्लेस, जहां पे कस्टमर अप्रूव कर देता है कि जी ये चीज मुझे चाहिए, एंड दैट बिकम्स द फाइन यू नो द डॉक्यूमेंट अगेंस्ट विच व्हेन यू विल एक्चुअली गिव द प्रोडक्ट टू द कस्टमर, ही वुड एक्चुअली इवेलुएट द प्रोडक्ट। एंड देन देर इज अनदर थिंग विच इज पार्ट ऑफ रिक्वायरमेंट इंजीनियरिंग, जिसे हम कहते हैं रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट या रिक्वायरमेंट चेंज कंट्रोल। द पर्पज हेयर इज दैट यू वॉन्ट टू कीप ट्रैक ऑफ ऑल द रिक्वायरमेंट्स। फॉर एग्जाम्पल, आपने 100 रिक्वायरमेंट्स कस्टमर से गैदर किए हैं या आपने 100 रिक्वायरमेंट्स लिखी हैं स्पेसिफिकेशन स्टेज के ऊपर, सो यू वॉन्ट टू मैनेज ऑल द रिक्वायरमेंट्स, यू वॉन्ट टू कीप ट्रैक ऑफ कि कस्टमर ने अगर कभी भी किसी रिक्वायरमेंट में कोई चेंज की रिक्वेस्ट किया तो वैन वॉज दैट, ठीक है, एंड वेदर दैट चेंज टू प्लेस, वट वॉज द इम्पैक्ट ऑफ दैट चेंज ऑन अदर रिक्वायरमेंट्स, वट इज द इम्पैक्ट ऑफ दैट चेंज ऑन द ओवरऑल प्रोजेक्ट कम्प्लीशन टाइम या कॉस्ट के ऊपर क्या फर्क है। सो दिस इज वट वी आर इंटरेस्टेड इन वैन वी से रिक्वायरमेंट चेंज कर रिक्वायरमेंट मैनेजमेंट। So those were the seven distinct phases that we discussed in terms of requirement engineering. So और फिर हमने कहा था कि जी elaboration के अंदर हमने we spend most of our time और in requirement engineering lectures and in the elaboration phase, क्योंकि this is one of the most detailed phases जहाँ पे हम ये ज़्यादा models create करते हैं। तो in terms of scenario based modeling, we discussed different kind of modeling techniques. जैसा scenario based modeling के अंदर we discussed use case models, we discussed activity diagrams, we discussed swim lane diagrams. So those were the different diagrams that we discussed at this stage. And another thing that is related to use case models and use case diagram is the use case text. Okay. So हमने देखा कि जी use case, पहले बात हमने देखा कि use case होता क्या है, ठीक है, so we said कि a use case, it in when we create a use case, so we try to identify first of all the end users and how these end users और एक्सटर्नल एंटिटीज विल इंटरेक्ट विद द सिस्टम। सो दैट इज व्हाट अ यूज केस इज। यूज केस कहता है कौन से एंड यूजर आपके प्रोडक्ट को किस किस तरह से यूज करेंगे। सिमिलरली इसी चीज को आप डायग्राम में भी शो कर सकते हैं, और हमने कहा जी डायग्राम जो होती है वो कुछ इस तरह की होती है कि हमने ये एक्टर बनाते हैं और ये एक्टर डिफरेंट यूज केसेस के साथ यू नो कनेक्टेड होते हैं, या ये कहते हैं कि जी ये एक्शन ये परफॉर्म कर रहे हैं। ओके, एंड दीज एक्शंस वी कैन राइट टेक्स्ट अबाउट इट। हम इसको टेक्स्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं कि एक एक्टर आया, उसने एग्जाम्पल लॉग इन किया, लॉग इन के बाद उसने दूसरा काम ये किया, तीसरा काम ये किया। तो जब हम यूज केस का टेक्स्ट लिखते हैं तो हम यूज केस को एक यूनिक आइडेंटिफायर भी लिखते हैं, यूज केस के सारे स्टेप्स लिखते हैं, यूज केस के अंदर जो एक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं वो लिखते हैं। सो वी राइट दीज थिंग्स। एक और चीज जो हमने सिनेरियो बेस्ड मॉडलिंग के अंदर कवर की थी, दैट वॉज एक्टिविटी डायग्राम्स। देन वेन वी क्रिएटेड द एक्टिविटी डायग्राम्स, फर्स्ट ऑफ ऑल वी आंसर द क्वेश्चन के वाई डू वी नीड टू क्रिएट दीज एक्टिविटी डायग्राम्स। तो वी सेड कि इफ देर आर डिसीजन पॉइंट्स इन अ यूज केस, या अगर आप देखें कि आपने यूज केस डायग्राम बनाई है और इस यूज केस डायग्राम के अंदर अगर एक्टर एक काम करेगा तो ही वुड गिव गेट मल्टीपल ऑप्शंस, ही कैन आइदर गो टेक वन पाथ और टेक अनदर पाथ। यानी कि इफ देर इज एन ऑल्टरनेट एक्शन दैट एन एक्टर कैन टेक इन अ यूज केस डायग्राम, तो यू मेक एन एक्टिविटी डायग्राम फॉर दैट। फॉर एग्जाम्पल, यू क्रिएटेड 10 यूज केस डायग्राम्स और उन 10 में से शायद 5 के अंदर यू आइडेंटिफाई प्लेसेस वेयर एक्टर कैन टेक मल्टीपल, एक्टर्स कैन बेसिकली मेक ऑल्टरनेट डिसीजंस। तो इन दैट केस यू मेक 5 एक्टिविटी डायग्राम फॉर टू रिप्रेजेंट दोज काइंड ऑफ फ्लोस। देन वी सॉ के जी स्विम लेन डायग्राम क्या होती है। तो स्विम लेन डायग्राम को फिर हमने डिस्कस किया कि अगर हमारी जो एक्टिविटी डायग्राम है उसके अंदर हम हर एक्टर वाइज डिफाइन कर दें कि कौन से एक्टर इस एक्टिविटी डायग्राम में से कौन सी एक्टिविटीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, या कौन सी एंटिटी कौन सी एक्टिविटीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और उसको डिफरेंट लेन्स में डिवाइड कर दें, तो वो गेट अ स्विम लेन डायग्राम। और एक और चीज बिफोर वी एक्चुअली डिस्कस दीज यू नो थिंग्स फर्दर, एक चीज जो हमने इसमें आई पुट लॉट ऑफ एम्फेसिस ऑन कि इन टर्म्स ऑफ सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वेन वी क्रिएट दीज मॉडल्स तो वी ट्राई टू पार्टीशन आर सिस्टम। दिस इज समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी इंपॉर्टेंट, यू नीड टू कीप दैट इन माइंड कि वेन यू क्रिएट यूज केसेस तो यू पार्टीशन योर सिस्टम ऑन द बेसिस ऑफ यूजर्स। Then another kind of partitioning is where you try to identify entities in your system. Iske andar hum we create swim lane diagram is an example for that. Sequence diagram is an example for that. Class diagram is an example for that. Similarly, agar aap apne data ki basis ke upar, which are your inputs and outputs ki basis ke upar apne system ko partition karte hain, then we create those data flow diagrams. Okay ji, to agli cheez jo humne ki thi, that was flow oriented modeling. In terms of flow oriented modeling, we discussed data flow diagrams. We discussed
control flow diagrams, and we discussed processing narratives. अच्छा, in terms of DFDs, पहली बात तो ये हमने बताया कि जी DFDs होती क्या हैं, ठीक है, और in terms of DFDs हमने कहा जी DFDs के multiple levels हो सकते हैं. We start with a level 0 DFD, और level 0 DFD के अंदर क्या होता है, we have a huge big bubble, और उस bubble से हम identify करते हैं कि यार इस bubble के साथ कौन सी entities, कौन सी inputs भेजेंगी, और फिर हम कहते हैं यार अच्छा हमारा system इन inputs को लेके कौन सी output produce करेगा और वो किन entities को देगा. So that is what we do at level 0. Then at level 1, we decompose this main bubble into sub-processes. हम कहते हैं कि यार इसके हम ना तीन सब या चार सब प्रोसेस बना देते हैं, और अगेन ये हम कहते हैं कि यार ये इस तरह से आपस में जुड़ी होंगी. Hey. So this is an example of level 1, ठीक है जी, और level 0 को हम कैसे करते हैं, और level 1 के अंदर हम इन प्रोसेसेस को नंबर दे देते हैं ताकि हमें पता लगे कि हमने अपने मेन बबल को कितने चार सब प्रोसेसेस के अंदर ब्रेक कर दिया. सिमिलरली वी कैन डिकम्पोज इट फर्दर, वी कैन क्रिएट लेवल 2 DFDs, लेवल 3 DFDs, लेकिन यहां पे एक चीज जो आपने रियलाइज करनी है कि ये जितने भी ये लिंक्स हैं ऑल ऑफ देम दे रिप्रेजेंट द फ्लो ऑफ डाटा. जैसे इस केस के अंदर दे रिप्रेजेंटिंग फ्लो ऑफ डाटा बिटवीन एन एंटिटी एंड अ प्रोसेस, इसके अंदर बिटवीन अ प्रोसेस एंड एन एंटिटी, इसके अंदर बिटवीन द टू प्रोसेसेस. तो दीज डाटा फ्लोस दे शुड बी लेबल्ड, ठीक है, एंड दे शुड बी लेबल्ड इन सच अ वे दैट दे रिप्रेजेंट डाटा, ठीक है, इसके ऊपर वर्ब नहीं होने चाहिए, दे शुड रिप्रेजेंट डाटा. ओके जी, देन जो हमने कहा कि हमने दूसरी चीज हमने पढ़ी थी दैट वाज कंट्रोल फ्लो डायग्राम्स. कंट्रोल फ्लो डायग्राम्स फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट आर दे, दे रिप्रेजेंट डिफरेंट स्टेट्स ऑफ द सिस्टम. इट इज सिमिलर टू अ स्टेट चार्ट या स्टेट डायग्राम, लेकिन स्टेट डायग्राम तो वी यूजुअली मेक इट फॉर अ क्लास, लेकिन द कंट्रोल फ्लो डायग्राम वी क्रिएटेड फॉर द ओवरऑल प्रोडक्ट. हम पूरे प्रोडक्ट की डिफरेंट स्टेट्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं और हम कहते हैं जी एक डाटा की इनपुट के ऊपर आप स्टेट कैसे चेंज करेगा. सो अगेन हमारा जो व्हाट वी आर मॉडलिंग हियर इज वी आर मॉडलिंग डाटा फ्लो, ठीक है, लेकिन वी ऑन द बेसिस ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ फ्लोस वी रिप्रेजेंट डिफरेंट स्टेट्स ऑफ द प्रोडक्ट. एंड देन फाइनली वी कवर प्रोसेसिंग नैरेटिव्स. प्रोसेसिंग नैरेटिव्स क्या होते हैं, कि वट एवर फंक्शनैलिटी यू हैव एक्चुअली शोन कि आपका जी ये प्रोसेस ये वाले डाटा को इस तरह से लेकर इस तरह ट्रांसफॉर्म कर देता है, तो वी राइट दैट इन द फॉर्म ऑफ द टेक्स्ट. तो हम उसे कहते हैं जी ये प्रोसेसिंग नैरेटिव है, जहाँ पे हम बताते हैं कि एक एक प्रोसेस का वो हम नरेट कर देते हैं कि कौन सा प्रोसेस क्या काम करेगा, ठीक है. सो दोज आर द थ्री थिंग्स दैट वी डिस्कस इन टर्म्स ऑफ फ्लो ओरिएंटेड मॉडलिंग. एंड देन वी केम टू द क्लास बेस्ड मॉडलिंग. इन टर्म्स ऑफ क्लास बेस्ड मॉडलिंग हमने डिस्कस किया कि हाउ डू वी क्रिएट क्लास डायग्राम्स, what do we mean by object diagrams, okay, and then what is CRC modeling. Okay जी, तो हमने जब class diagram discuss की तो हमने पहला question तो ये answer किया कि जी हम classes identify कैसे करते हैं, फिर हमने कहा कि जी classes के attributes और operation कैसे identify करते हैं. Another topic was object diagram. In terms of class-based modeling, object diagram के अंदर example क्या है? For example, we have these two classes. जहाँ पे हमने कहा कि there is an order class and there is a customer class. One order can give, one customer can give multiple orders. तो अगर हम इसके object diagram बनाएं, वो क्या होगी? कि आप कहेंगे जी, for example, this is person A or this is person B. And this is हमने कहा जी person C, ठीक है, और हमने यहाँ पे कह दिया कि जी person A ने अपना एक order दिया order 1 और इसने अपना एक order दिया order 2. फिर हमने कहा कि जी क्योंकि एक customer multiple order भी दे सकता है तो हो सकता है इसने order 3 भी दिया person A ने. So this is an object diagram कि आप उसी की instances को show करते हैं कि इसके multiple instance बन के आपकी इसकी diagram कैसी बनेगी. And then the final thing in terms of class-based modeling which was discussed was CRC modeling. कि CRC modeling क्या होती है? पहली बात तो ये what does CRC stand for? CRC stands for class responsibility collaborator. उसके अंदर हम class को responsibilities और उसकी collaborations के अंदर divide कर देते हैं. So the what are the responsibilities of a class? Responsibilities को हमने define किया the things that a class knows and the things that a class does. We call them responsibilities. So the things that a class knows, they are the attributes of a class. And the things that a class does, they are called operations of the classes. And we said, ke collaboration ki zarurat kyun padti hai? Ke when we are class, jo bhi responsibility apni perform kar rahi hoti hai, at times to perform a responsibility, a class does not have all the data.
एंड इन दैट केस द क्लास नीड्स टू कम्युनिकेट विद अनदर क्लास, तो उस केस के अंदर आपकी कोलैबोरेशन आ जाती है. ओके, एंड एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हियर इज कि व्हेन डू वी क्रिएट दी सीआरसी मॉडल्स. सो वी सेड कि दे आर यूजुअली क्रिएटेड समवेयर बिटवीन द यूज केस डायग्राम्स एंड क्लास डायग्राम्स. तो इफ यू हैव द यूज केसेस ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू स्टार्ट मेकिंग दी सीआरसी मॉडल्स, तो दी सीआरसी मॉडल्स दे आर वेरी हेल्पफुल टूल इन एक्चुअली अंडरस्टैंडिंग that how do you how will you implement these different classes, what will be the association, what will be the type of the association between different classes. Okay ji, and then in terms of the behavioral modeling, which was the final kind of modeling or final kind of diagrams that we make in the elaboration phase of requirement engineering, in terms of that we discussed the sequence diagrams, and then we discussed the collaboration diagrams. Okay, दोनों डायग्राम का मकसद क्या होता है? बोथ दीज डायग्राम्स दे शो कि हाउ डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स, हाउ डिफरेंट एंटिटीज इन द सिस्टम विल इंटरेक्ट विद ईच अदर, ठीक है. लेकिन द डिफरेंस इज जो आपकी सीक्वेंस डायग्राम होती है ये आपको टाइम्ड इंटरेक्शन बताती है कि किस टाइम पे एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ इंटरेक्शन करेगा. तो इट गिव्स यू अ सीक्वेंस, तो सीक्वेंस आपको कोलैबोरेशन भी देता है लेकिन वो टाइम सीक्वेंस नहीं देता. इट डज नॉट टेल यू के इट डज नॉट एक्चुअली शो कि कौन सी कि किस टाइम के ऊपर ये वाला मैसेज. फॉर एग्जाम्पल देर वॉज अ मैसेज बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स, सो इट डज नॉट गिव यू द टाइमिंग, वेयर एज द सीक्वेंस डायग्राम इट गिव्स यू द टाइमिंग. कोलैबोरेशन भी इट गिव्स यू द ऑर्डरिंग ऑफ इंटरेक्शन, ठीक है, ऑर्डरिंग कोलैबोरेशन भी दे देती है लेकिन इट डज नॉट गिव यू द टाइमिंग ऑफ इंटरेक्शन बिटवीन डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स. और इन टर्म्स ऑफ सीक्वेंस डायग्राम हमने कहा था कि जी जितने भी आपकी क्लासेस होती हैं उनको हम यू कॉलम्स के अंदर आइडेंटिफाई करते हैं. फॉर ईच सीक्वेंस ईच क्लास यू हैव इट्स लाइफ लाइन. और एग्जाम्पल इसकी क्या है कि फॉर एग्जाम्पल हमने कहा कि जी एक स्टूडेंट है और देर इज ऑलवेज एन इनिशिएटर ऑब्जेक्ट, ठीक है. तो स्टूडेंट क्या करता है, स्टूडेंट लॉग्स इन, ठीक है. तो जब वो लॉग इन करेगा या एंटर्स यूजर नेम एंड पासवर्ड, ठीक है. और यहाँ पे हमने कहा कि जी ये इसको प्रोसेस कर रहा है सिस्टम, तो और इसने बता दिया कि जी लॉग इन सक्सेसफुल. जब लॉग इन सक्सेसफुल हुआ तो इसने फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आपका था कोर्स, उसने फिर यहाँ से इसने रिक्वेस्ट भेजी थी रजिस्टर कोर्स. ओके जी, सो दिस इज एग्जांपल ऑफ अ सीक्वेंस डायग्राम. कोलैबोरेशन डायग्राम क्या होती है? कोलैबोरेशन डायग्राम इज सिमिलर कि ये जो हमारी एंटिटीज, हमने जो क्लासेस लिखी होती हैं इसके अंदर भी हम बॉक्सेस के अंदर वही लिख देते हैं लेकिन इसके अंदर सिर्फ हम यूं और इन्हीं चीज़ों को जो मैसेजेस पहले जा रहे थे वही मैसेजेस होते हैं लेकिन हम हर मैसेज के साथ एक नंबर लगा देते हैं और वी से कि ये ऑब्जेक्ट्स की इंटरेक्शन ये होगी, ठीक है. सो मकसद दोनों का थोड़ा सा डिफरेंस है कि वेन वी आर इंटरेस्टेड इन कोलैबोरेशन डायग्राम तो वी ओनली वांट टू नो व्हाट विल बी द कोलैबोरेशन बिटवीन डिफरेंट क्लासेस, वेयर एज वेन वी से सीक्वेंस तो वी वांट टू नो व्हाट विल बी द टाइमिंग ऑफ डिफरेंट इंटरेक्शन बिटवीन डिफरेंट क्लासेस. ओके जी, सो दैट वॉज बिहेवियर मॉडलिंग. Then we basically discussed in terms of the computer-aided software engineering. Okay, there are different tools or different modeling languages that are available which are helpful in creating these models. जो कि हमने ये अभी पीछे elaboration phase के models देखे हैं. So in terms of that, unified modeling language is kind of a de facto standard for object-oriented analysis. So हमने UML के point of view से we covered all these different diagrams. ठीक है, उसके अंदर हमने पहली चीज़ जो हमने कवर की, हमने कहा जी यूज केसेस के अंदर यूज केस डायग्राम जब बनाते हैं तो उसके क्या क्या एलिमेंट्स होते हैं. तो हमने कहा जी यूज केसेस के अंदर चार चीज़ें होती हैं. यूज केसेस के अंदर एक्टर्स होते हैं, आपके यूज केस होते हैं और लिंक्स होते हैं. फिर हमने कहा जी लिंक्स की डिफरेंट टाइप्स भी होती हैं. देर आर टू अदर काइंड्स, देर आर थ्री अदर काइंड्स ऑफ लिंक्स. एक को हम कहते हैं कि जी इंक्लूड रिलेशनशिप्स होते हैं, फिर हमने कहा कि एक्सटेंड होते हैं और देर इज अ जनरलाइजेशन रिलेशनशिप एज वेल, ठीक है. और इंक्लूड आर दोज काइंड ऑफ रिलेशंस जिनके बगैर यूज केस आपका कंप्लीट नहीं होता, ठीक है. जिससे हम कहते हैं कि जी दिस इज एन एग्जांपल जहां पे हम कहते हैं दिस एक्टर इज अ सेल्स असिस्टेंट. सेल्स असिस्टेंट हमारे दो काम करता है, ही टेक कस्टमर ऑर्डर एंड ही रिटर्न फॉल्टी गुड्स. हमने कहा कि जी ये जो टेक कस्टमर ऑर्डर है ना, दिस इंक्लूड्स कि ही नीड्स टू आइडेंटिफाई कस्टमर फर्स्ट ऑफ ऑल. सिमिलरली हियर ही नीड्स टू आइडेंटिफाई कस्टमर. तो ये दोनों रिलेशनशिप जो हैं ये एग्जांपल हैं इंक्लूड की. वेयर एज हम कहते हैं कि दिस यूज केस कैन एक्सटेंड द फंक्शनैलिटी वेयर कस्टमर स्पेसिफाइज प्रोडक्ट. तो जो इंक्लूड वाले कनेक्शंस होते हैं विदाउट देम द यूज केस इज नॉट कंप्लीट.
वेयर एज एक्सटेंड के अंदर अगर आप एक्सटेंशन वाले उसको निकाल भी दें तो यूज केस इज नॉर्मली कंसिडर्ड एज कंप्लीट. देन यू हैव अनदर काइंड ऑफ जिसको हम कहते हैं जर्नलाइजेशन. ठीक है, तो जर्नलाइजेशन अगर हम इसी की करें तो वो जर्नलाइजेशन क्या होगी कि जो सेल्स असिस्टेंट है उसको हम एक यूज केस बना देते हैं. हम कहते हैं कि जी सेल्स असिस्टेंट ही डील्स विद कस्टमर, और वो जब डील करता है तो वो दो काम करता है. एक वो क्या करता है, एक वो करता है टेक कस्टमर ऑर्डर, दूसरा क्या करता है रिटर्न फॉल्टी गुड्स. तो हमने यूज केस के इस तरह के सारे इन टर्म्स ऑफ यूएमएल हमने डिफाइन किया कि एक्टर होता है, यूज केसेस होते हैं, देन देयर दोज यूज केसेस दे आर लिंक्ड टू दोज एक्टर्स, और हमने देखा कि वो लिंक कितनी तरह के होते हैं इन टर्म्स ऑफ यूज केस डायग्राम्स. देन वी मूव टू द एक्टिविटी डायग्राम्स. फिर हमने एक्टिविटी डायग्राम्स को डिफाइन किया कि एक्टिविटी डायग्राम की हम स्टार्ट, देयर इज ऑलवेज अ स्टार्ट स्टेट इन एन एक्टिविटी डायग्राम. ठीक है, और हम स्टार्ट स्टेट को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं और हमारी जो फाइनल स्टेज होती है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं. ठीक है, हाउ डू वी रिप्रेजेंट डिफरेंट एक्टिविटीज, और एक्टिविटीज के दरमियान हम लिंक्स को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं. देन वी डिस्कस वेरियस अदर थीम्स इन टर्म्स ऑफ एक्टिविटी डायग्राम्स. कि एक्टिविटी डायग्राम्स के अंदर हमारे डिफरेंट कॉन्सेप्ट होते हैं, जिसके हम एक को कहते हैं फोकिंग. देन वी हैव अ कॉन्सेप्ट के फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि एक्टिविटी डायग्राम के अंदर हम कंकरेंसी भी शो कर सकते हैं कि इट वी कैन रिप्रेजेंट कंकरेंसी थ्रू एक्टिविटी डायग्राम्स, और फॉर दैट वी यूज फोकिंग एंड वी एंड जॉइनिंग एज वेल. एंड वी डिस्कस्ड वेरियस अदर वेरी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट व्हेन वी डिस्कस्ड एक्टिविटी डायग्राम्स. बट द इंपॉर्टेंट थिंग वॉज दैट वी फिगर्ड आउट के वॉट आर द डिफरेंट एलिमेंट्स इन्वॉल्व इन टर्म्स ऑफ यूएमएल व्हेन वी आर क्रिएटिंग एन एक्टिविटी डायग्राम. सिमिलरली जब हमने सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम डिस्कस की तो हमने कहा जी सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम के अंदर पहली बात तो ये एक इनिशिएटर ऑब्जेक्ट होता है जो कि उस सीक्वेंस को स्टार्ट करता है, और फिर उसके अंदर कुछ और ऑब्जेक्ट्स इन्वॉल्व होते हैं, और हर ऑब्जेक्ट की क्या होती है, देयर इज अ लाइफ लाइन ऑफ ईच ऑब्जेक्ट. ठीक, और हमने कहा कि कुछ ऐसे भी ऑब्जेक्ट हो सकते हैं कि आप उनको स्पेशल क्रिएट की रिक्वेस्ट करें और वो तब ऑब्जेक्ट्स तब क्रिएट हो और जब आपका उनका काम खत्म हो जाए, फॉर एग्जांपल इन्होंने इसको मैसेज वापस दे दिया तो आप यहाँ पे इसको डिस्ट्रॉय कर दें, तो इसकी लाइफ लाइन जो होगी ये पूरी नहीं होगी, इन वाले ऑब्जेक्ट्स के मुकाबले में कम होगी. तो और एक और चीज़ हमने कहा कि जब भी आप दो ऑब्जेक्ट्स या दो क्लासेस के दरमियान मैसेज शो करें सो इट शुड ऑलवेज बी लेबल्ड. पता लगना चाहिए कि व्हाट इज द मैसेज दैट इज बीइंग पास्ड बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स. ठीक है, सो दोज आर द थिंग्स दैट वर इन्वॉल्व इन अ सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम. सिमिलरली हमने कहा जी कोलैबोरेशन डायग्राम जब हम बनाते हैं तो कोलैबोरेशन डायग्राम के अंदर भी जो बॉक्सेस होते हैं दे रिप्रेजेंटेड ऑफ क्लासेस और इट्स इंस्टेंसेस, और अगेन इसके अंदर भी हम एरोस से शो करते हैं कि एरोस क्या शो करते हैं, एरोस शो करेंगे एसोसिएशंस, फिर हर एसोसिएशन के हम कहते हैं कि जितनी भी तरह की कोलैबोरेशन होगी इन दो क्लासेस के दरमियान हम उनको नंबर्ड लिख देते हैं कि 1, 2, 3 कितनी तरह की. सो फिर हमने एक और कोलैबोरेशन डायग्राम की कहा कि कोलैबोरेशन डायग्राम के अंदर ये रिफ्लेक्सिव एसोसिएशंस भी हो सकते, आप शो कर सकते हैं कि इफ अ क्लास नीड्स टू कोलैबोरेट विद इटसेल्फ तो वी कैन ऑल्सो शो दैट इन अ कोलैबोरेशन डायग्राम. फॉलोइंग दैट हमने कहा कि जी डाटा फ्लो डायग्राम्स क्या होती हैं. डाटा फ्लो डायग्राम के अंदर हमने कहा कि जी पहली बात तो ये कि डाटा फ्लो डायग्राम इट स्टार्ट्स विद अ लेवल जीरो जिसको हम कॉन्टेक्स्ट डीएफटी भी कहते हैं, उसके बाद यू कैन क्रिएट लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4. सो देर आर लेवल्स इन अ डीएफटी डायग्राम. फिर हमने कहा कि जी डीएफटी के अंदर चार तरह की चीज़ें होती है. देर आर एक्सटर्नल एंटिटीज जो कि आपके सिस्टम को या तो इनपुट देती हैं या उसकी आउटपुट लेती हैं. फिर हमने कहा कि जी ये आपके डाटा फ्लोज होते हैं, ठीक है, और दीज डाटा फ्लोज दे शुड बी लेबल्ड. Okay, and then we said there are different processes. और processes को हम शो कैसे करते हैं, processes को हम ऐसे शो करते हैं, और इन processes का नाम होना चाहिए कि ये कौन से, और there would be some inputs into a process and there would be an output to a process. और एक और तरह की भी चीज़ होती है DFTs के अंदर जिसको हम कहते हैं data stores. Okay जी, फिर हमने देखा कि semantic wise कि जब हम DFD को decompose करते हैं तो हम इनकी numbering कैसे करते हैं. Then another thing that we discussed that when we decompose a certain process into multiple sub-processes, तो decomposition से पहले उसकी जितनी, for example, हमने कहा कि जी ये हमारा level zero की DFD, हमने इसको अब further decompose किया और हमने इसके चार इस तरह के process बना दिए. तो अगर हम इसकी एक boundary खींचें तो इस वक्त इसमें से कितनी इनपुट्स आ रही हैं और कितनी आउटपुट जा रही हैं, देयर आर देयर इज वन इनपुट एंड देयर इज वन आउटपुट. और अभी भी इस बाउंड्री के बाहर हम देखें तो देयर इज वन इनपुट एंड देयर इज वन आउटपुट. तो इट मींस के लेवल जीरो एंड लेवल वन डीएफटी आर बैलेंस्ड. ठीक है, बैलेंस इज वेरी इंपॉर्टेंट. इफ यू क्रिएट फॉर एग्जाम्पल यू हैव क्रिएटेड लेवल वन डीएफटी और लेवल टू डीएफटी और आपने एक जिस प्रोसेस को भी डिकम्पोज किया था उसके गिर्द एक इमेजिनरी बाउंड्री खींचे एंड द नंबर ऑफ इनपुट आउटपुट दे आर नॉट द सेम, तो योर डीएफटीज आर नॉट बैलेंस्ड एंड यू हैव मेड अ मिस्टेक.
सो दैट वॉज विट वी कवर इन डी एफ टीज. दैन इन टर्म्स ऑफ क्लास डायग्राम्स, हमने क्लास डायग्राम्स के अंदर बेसिक्स तो पहले ही इस्टेब्लिश कर दिए थे कि यू हैव क्लासेस, और नॉर्मली एक क्लास के अंदर क्या होता है, यू हैव द क्लास नेम, देन यू हैव लिस्ट ऑफ एट्रीब्यूट्स, और फिर आपके पास होते हैं क्लासेस के ऑपरेशंस होते हैं. फिर हमने कहा था कि जी डिफरेंट क्लासेस दूसरी क्लासेस से जुड़ी होती हैं, जिनको हम कहते हैं, इनको हम कहते हैं एसोसिएशंस. फिर हमने कहा कि जी एसोसिएशंस की हम एनोटेट कर सकते हैं, वी कैन गिव द मल्टीप्लिसिटी इन्फॉर्मेशन हियर, वो बताते हैं कि दो क्लासेस के दरमियान रिलेशनशिप क्या है. फिर हमने कहा कि एसोसिएशंस की डिफरेंट टाइप्स होती हैं, ठीक है, एसोसिएशन की टाइप्स के अंदर हमने डिस्कस किया, देयर इज अ टाइप जिसे हमने कहा जी होती है एग्रीगेशन. फिर हमने एक और टाइप जिसको जिसको हमने कहा कि वो होती है कॉम्पोजिशन, विच इज़ अ स्पेशल टाइप ऑफ एग्रीगेशन. फिर हमने कहा जी एक और टाइप होती है जो कि हमने कहा विच इज़ कॉल्ड डिपेंडेंसी. देन देर इज़ अनदर थिंग विच इज़ कॉल्ड रियलाइजेशन. एंड देन वी डिस्कस्ड कि एक और तरह की एसोसिएशन होती है जिसे हम कहते हैं जर्नलाइजेशन. एग्रीगेशन और कॉम्पोजिशन के अंदर हमने कहा था कि देर इज़ अ होल पार्ट रिलेशनशिप, कि यू हैव अ होल क्लास एंड यू हैव अ पार्ट क्लास. And similarly, in terms of dependency, हमने कहा कि दो क्लासेस के दरमियान explicit association नहीं होती, लेकिन there is a semantic link. और हमें लगता है कि यार एक क्लास को अगर हम चेंज करेंगे तो इट विल अफेक्ट दी अदर क्लास एज वेल. फिर हमने कहा कि रियलाइजेशन के अंदर क्या होता है कि यू दिस इज काइंड ऑफ इम्प्लीमेंटेशन स्पेसिफिक, कि यू क्रिएट सर्टन इंटरफेसेस. फॉर एग्जाम्पल इन जावा यू हैव एन इंटरफेस विच इज कॉल्ड लिस्ट, तो उस लिस्ट को मल्टीपल रियलाइजेशन हो सकती हैं. वन रियलाइजेशन कैन भी कि आपने लिंक लिस्ट बना लिया, अनदर रियलाइजेशन आपने स्टैक बना लिया, एक अदर रियलाइजेशन कि आपने उससे क्यू बना लिया. सो एंड व्हाट व्हाई डू वी हैव दिस काइंड ऑफ इंटरफेसेस, क्योंकि दे इनकरेज रीयूजबिलिटी और दे मेक दोज इंटरफेसेस दे आर वेरी जेनेरिक. फिर हमने कहा एक और तरह की सोचिए जिसे हम कहते हैं जनरलाइजेशन. जनरलाइजेशन इज यूज टू रिप्रेजेंट द इनहेरिटेंस रिलेशनशिप, कि यू हैव सुपर क्लास और फिर उससे आपकी जिसे हम जनरलाइज क्लास कहते हैं, और फिर आप उससे क्लासेस इनहेरिट कर लेते हैं जो कि स्पेसिफिक क्लासेस होती हैं, विच आर कॉल्ड सब क्लासेस. हमने कहा जी सब क्लासेस जो होती हैं वो सुपर क्लास की क्या क्या चीज़ें इनहेरिट करती हैं, दे इनहेरिट इट्स एट्रीब्यूट्स, दे इनहेरिट इट्स ऑपरेशन, एंड दे ऑल्सो इनहेरिट ऑल द रिलेशंस दैट अ सुपर क्लास माइट हैव विद अदर क्लासेस. ओके जी फाइन. फॉलोइंग दैट हमने कहा जी सीआरसी मॉडलिंग क्या होती है. सीआरसी मॉडलिंग के अंदर हमने कहा कि हम इस तरह के कार्ड्स बनाते हैं, यहाँ पे हम क्लास का नाम लिख देते हैं और दो कॉलम्स में डिवाइड कर देते हैं. इसके अंदर हम सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लिख देते हैं, इसके अंदर हम सारे कोलेबोरेशंस लिख देते हैं. और फिर हमने कहा कि जी जितने भी आपके सीआरसी कार्ड्स आपस में कोलेबोरेट कर रहे हैं तो वी नॉर्मली प्लेस देम टुगेदर, ठीक है, और वी क्रिएट दिस देयर इज अ प्रॉपर वे ऑफ डूइंग इट. और इसके हमने कहा जी डिफरेंट स्टेप्स होते हैं, पहले हम एक टीम आइडेंटिफाई करते हैं, उस टीम के बाद हम एक अपने कमरा देखते हैं कि हमारा कमरा प्रॉपर उसके अंदर चीज़ें पड़ी हुई हैं जो कि सीआरसी मॉडलिंग के लिए ज़रूरत होती हैं कि नहीं होती. फिर जो फैसिलिटेटर होता है वो बताता है कि सीआरसी मॉडलिंग होती क्या है. फिर हम सीआरसी मॉडलिंग के वो जो आइटरेटिव स्टेप्स हैं उनको फॉलो करते हैं, जिसके अंदर हम वी आइडेंटिफाई क्लासेस, वी आइडेंटिफाई ऑपरेशंस, वी आइडेंटिफाई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, वी आइडेंटिफाई कोलेबोरेशंस. फिर हम क्या करते हैं कि यूज़ केस के एक सिनेरियो को पकड़ते हैं और उसको अपनी सीआरसी मॉडलिंग के ऊपर फिट करने की कोशिश करते हैं. एंड देन द फाइनल फेज इज जहाँ पर हम कहते हैं कि यूज़ केस बेस्ड सिनेरियो टेस्टिंग करते हैं टू एक्चुअली सी कि हमारी जो सीआरसी मॉडल हमने बनाया दैट इज एक्चुअली फाइन और नॉट. ओके जी इस स्टेज के ऊपर हमने कहा कि जी हमारा एनालिसिस फेज कंप्लीट हो गया. वी हैव ऑल्सो सीन के इन यूएमएल हाउ डू वी क्रिएट दीज डायग्राम्स, और वी हैव ऑल्सो आंसर्ड लॉट ऑफ क्वेश्चंस कि एट व्हाट टाइम वी क्रिएट दीज डायग्राम्स एंड व्हाई डू वी क्रिएट दीज डायग्राम्स एंड व्हाट इज द पर्पस ऑफ क्रिएटिंग दीज डायग्राम्स. फॉलोइंग दैट वी बेसिकली स्टार्टेड आवर डिस्कशन ऑन डिजाइन. And the most important thing that we discovered here is that design is actually a continuation of analysis. Analysis ke andar hum jo cheezein kar rahe hote hain, they are actually an input to the design stage. Theek hai? Aur they are not sequential essentially. We can start design at the time when we are doing analysis. For example, jo humne kaha ki ji aap jo use case diagram banate hain, they are used when you are creating user interface diagram. Similarly, humne kaha ki jo aap class diagram banate hain, they are used when you are creating architecture design. और इन टर्म्स ऑफ डिज़ाइन हमने कहा कि चार तरह के डिज़ाइन आप करते हैं. यू क्रिएट आर्किटेक्चर डिज़ाइन, देन यू क्रिएट यूज़र इंटरफेस डिज़ाइन, फिर हमने कहा आप बनाते हैं ऑब्जेक्ट और क्लास डिज़ाइन. फिर हमने कहा कि एक और तरह का डिज़ाइन होता है जिसे हम कहते हैं डाटा स्ट्रक्चर डिज़ाइन. तो ये चीज़ें हमारे डिज़ाइन के अंदर इन्वॉल्व होती हैं. और जिस तरह आर्किटेक्चर की मैंने आपको एग्जाम्पल दी कि आर्किटेक्चर के अंदर आपकी क्लास डायग्राम्स भी यूज़ होती हैं, आपकी शायद सिस्टम सीक्वेंस डायग्राम्स भी यूज़ होती हैं, यूज़र इंटरफेस के अंदर आपके यूज़ केसेस यूज़ होते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्ट और क्लास डायग्राम के अंदर आपकी एक तो क्लास डायग्राम यूज़ होगी, ठीक है, आपकी कोलैबोरेशन डायग्राम शायद यूज़ होगी, आपकी स्टेट डायग्राम शायद यूज़ होगी, ठीक है. इसी तरह जब आप डाटा स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं तो उसके अंदर भी आपकी ऑब्जेक्ट डायग्राम और क्लास डायग्राम यूज़ होगी. सो एनालिसिस की चीज़ें आपके डिज़ाइन के अंदर दे आर यूज्ड.
ओके, इन टर्म्स ऑफ आर्किटेक्चर डिजाइन हमने कहा जी आर्किटेक्चर डिजाइन के तीन चीजें आप करते हैं. पहली चीज तो आप क्या करते हैं, यू स्ट्रक्चर योर सब सिस्टम्स. ठीक है, यू स्ट्रक्चर सब सिस्टम्स, देन यू एस्टैब्लिश अ कंट्रोल मॉडल. और कंट्रोल मॉडल क्या कहता है कि जो आपने सब सिस्टम्स आइडेंटिफाई किए हैं, ये सब सिस्टम आपस में कैसे बातचीत करेंगे. ठीक, और तीसरी चीज हम करते हैं दैट इज सब सिस्टम डीकम्पोजिशन या मॉड्यूल डीकम्पोजिशन. सब सिस्टम डीकम्पोजिशन आई थिंक इट्स कॉल्ड मॉड्यूलर डीकम्पोजिशन. एंड सो मॉड्यूलर डीकम्पोजिशन तीन स्टेप्स करते हैं. पहले में आप क्या करते हैं, बड़े बड़े सब सिस्टम बता दिए, फिर आपने कहा जी ये सब सिस्टम आप इसमें बातचीत कैसे करेंगे. यू एस्टैब्लिश अ कंट्रोल मॉडल एंड द फाइनल थिंग दैट यू डू कि आपने कहा कि जी ये जो सब सिस्टम थे, वॉट आर द डिफरेंट इन मॉड्यूल्स दैट विल कंबाइन टू मेक दिस होल सब सिस्टम. ओके जी, मूविंग ऑन, देन वी डिस्कस्ड ऑब्जेक्ट एंड क्लास डिजाइन. इसके अंदर हमने पहले तो एस्टैब्लिश किया कि व्हाट डू वी मीन बाय ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड एनालिसिस, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डिजाइन एंड ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड इंप्लीमेंटेशन. देन वी फॉर्मली हैड डिस्कस्ड कि हम क्लासेस कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, हमने कहा जी. और एक और चीज हमने यहाँ पे एस्टैब्लिश की कि क्लास के दो तरह की रिप्रेजेंटेशन हो सकती है क्लास मॉडल की. देर इज अ स्टैटिक रिप्रेजेंटेशन एंड देर आर डायनामिक रिप्रेजेंटेशन. स्टैटिक रिप्रेजेंटेशन क्या हो सकती है कि यू हैव डिफरेंट बॉक्सेस विच रिप्रेजेंट डिफरेंट क्लासेस, उनके दरमियान एसोसिएशन है. ठीक है, सो अ क्लास डायग्राम इज अ स्टैटिक रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑब्जेक्ट और क्लास डिजाइन. Then you have sequence diagrams, your behavioral diagrams, they are dynamic representation of classes. Okay, then we saw how this is helpful in creating, in when we have to do object-oriented implementation, how we basically this object or class design would be helpful in that. Following that, our topic was user interface design. In terms of user interface design, humne kaha ki ji, when a designer is creating user interface, so he has basically two questions in mind. The first question is, ki humara ye mera agar system hai jo main banane ja raha hun, तो अगर ये सिस्टम इनपुट्स लेगा तो हाउ विल द सिस्टम टेक और एक्सेप्ट इनपुट फ्रॉम यूजर. फिर हम कहते हैं कि यार ये कुछ आउटपुट भी प्रोड्यूस करेगा. तो दूसरा हमारा जो क्वेश्चन होता है यूजर इंटरफेस पॉइंट ऑफ व्यू से कि हाउ विल द सिस्टम represent information to the end user. Or when you answer these two questions in terms of any product, तो कहते हैं कि जी मैंने यूजर इंटरफेस डिजाइन बना लिया. क्योंकि यूजर इंटरफेस डिजाइन यही है कि एक बंदे ने आपकी जो प्रोडक्ट यूज करनी है वो इनपुट कैसे देगा, और उस इनपुट को जब आप प्रोसेस करके एक आउटपुट प्रोड्यूस करेंगे तो आउटपुट कैसी होगी. सो वेन यू आंसर दीज टू क्वेश्चन तो हम कहते हैं जी यूजर इंटरफेस डिजाइन आपने बना लिया. फॉलोइंग दैट वी हैड सीरीज ऑफ लेक्चर्स ऑन सॉफ्टवेयर टेस्टिंग. तो सॉफ्टवेयर टेस्टिंग के अंदर पहली चीज तो हमने एस्टैब्लिश की कि व्हाट डू वी मीन बाय टेस्टिंग, और हम टेस्टिंग कब करते हैं. ठीक है, टेस्टिंग और टेस्टिंग कौन कौन करता है. ठीक है, पहली बात तो ये है कि जो कंपाइल टाइम एरर्स होते हैं या लिंक टाइम एरर्स होते हैं, दे वो जो एरर्स आइडेंटिफाई करना है दैट इज द कंपाइलर्स जॉब. या लिंकर की जॉब है, वो आपको बताता है कि यार ये एरर आ गया. एंड देयर दोस काइंड ऑफ एरर्स आर इजी टू फिक्स. वेयर एज टेस्टिंग का पर्पस क्या होता है कि यू ट्राई टू आइडेंटिफाई सिमेंटिक एरर्स, यू ट्राई टू आइडेंटिफाई द मिस्टेक्स जो कि आपकी आपने फॉर एग्जांपल एक कोड लिखा हुआ है, तो यू ट्राई टू वेरीफाई कि यार ये रिक्वायरमेंट के हिसाब से मेरे प्रोग्राम को ये करना चाहिए था, अब ये नहीं कर रहा. तो यू हैव एन एक्सपेक्टेड आउटकम जो कि आपकी रिक्वायरमेंट्स की वजह से आपको पता लगी, देन यू हैव एन एक्चुअल आउटकम, तो यू ट्राई टू मैच देम. एंड वेन एवर देर इज अ डिफरेंस तो आप कहते हैं यार बग आ गया, एंड दैट इज टेस्टिंग. ठीक है जी, ओके. और फिर हमने कहा कि जी टेस्टिंग कौन कौन लोग करते हैं. तो वी सेड देयर आर थ्री काइंड ऑफ पीपल हु डू टेस्टिंग. देयर आर सॉफ्टवेयर टेस्टर्स, देन यू हैव डेवलपर्स, एंड देन यू हैव एंड यूजर्स. एंड फिर हमने कहा कि हमने ये भी डिफाइन किया कि किस किस लेवल के ऊपर ये लोग टेस्टिंग करते हैं. हमने कहा जी टेस्टिंग के चार लेवल्स होते हैं. ठीक है, और ये लेवल रिप्रेजेंट करते हैं कि आप कितने यूनिट ऑफ कोड या कितने किस चीज कितने साइज की प्रोडक्ट को आप टेस्ट कर रहे हैं. एक सबसे जो माइक्रो स्केल ऑफ टेस्टिंग है उसे हमने कहा जी यूनिट लेवल होता है. यूनिट लेवल के अंदर एक प्रोग्रामर ने जो कोड लिखा उसको टेस्ट कर दिया, तो ये तो हमें पता लग गया कि ये वाला काम जो है ये डेवलपर्स करते हैं, ये वाली टेस्टिंग. फिर हमने कहा जी इससे जो ऊपर वाला लेवल होता है that is called integration, integration level, integration testing, which is done by developers slash testers. फिर हमने कहा इससे जो ऊपर वाला लेवल होता है that is called system testing. और system testing हमने कहा this is job of testers, purely testers job. फिर हमने कहा जो आखिरी लेवल है acceptance testing, that is done by end user. अच्छा, यूनिट का तो हमें पता लग गया कि उसके अंदर जो डेवलपर ने कोड लिखा उसको यूनिट टेस्ट कर लिया. इंटीग्रेशन टेस्टिंग क्या होती है? इंटीग्रेशन टेस्टिंग ये कहती है कि आपने अपने कोड को या अपने प्रोडक्ट को डिफरेंट मॉड्यूल्स में डिवाइड किया हुआ था, आपने एक मॉड्यूल बनाया उसको टेस्ट किया,
फिर दूसरा मॉड्यूल बनाया, उसका टेस्ट किया. नाउ व्हेन यू विल इंटीग्रेट देम टुगेदर, तो यू वांट टू नो कि वेदर व्हेन यू इंटीग्रेट देम वेदर द प्रोडक्ट फंक्शन फाइंड्स नाउ और नॉट. तो एट दैट लेवल वी डू इंटीग्रेशन टेस्टिंग एंड एट सो दैट्स व्हाई इट इज डन बाय डेवलपर्स. अगर आप छोटे छोटे यूनिट्स को मिला रहे हैं एंड इफ इट इज इन्वॉल्विंग You, that you have, you are combining basically multiple modules, so then it is done by testers. Then we have the system testing. Jab aap apne product ke sare modules ko bana ke unko individually test kar lete hain, to when we, you put all the modules together, to aap kehte hain yaar, humne individually sab cheezein test kar liye, now is the time that we have to test our product against the requirements that we wrote. Is stage ke upar jab testers aapki product ki testing karte hain, to it is called system testing. And the final level of testing is acceptance testing, which is done by the customer. Customer aake प्रोडक्ट को एवेलुएट करता है, जो रिक्वायरमेंट्स उसने आपको दी होती हैं उनके साथ मैच करता है कि यार ये प्रोडक्ट को हमने इसको ये बनाने को कहा था, वेदर उसने ये बनाया कि नहीं बनाया. और इसीलिए हम इसको एक्सेप्टेंस टेस्टिंग करते हैं कि इफ दैट टेस्टिंग इज सक्सेसफुल तो कस्टमर आपकी प्रोडक्ट को एक्सेप्ट कर लेता है, इफ इट्स नॉट तो दे वुड से कि जी फिक्स दोस प्रॉब्लम्स. देन वी सेड दैट देयर आर डिफरेंट टेस्टिंग टाइप्स, ठीक है. और उसमें हमने कौन सी टाइप्स पढ़ी, हमने कहा जी एक जो टेस्टिंग की टाइप होती है दैट इज कॉल्ड व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग, देन वी हैव ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग. These are the two broad types of testing. White box testing says ki you want to check the internal structure. Your white box testing ke liye you want to you need to know the internal structure of the code. Or that is why ye jo white box testing hoti hai that is done by developers. Kyunki developers ko hi apne code ka pata hota hai. Theek hai? To jisne likha hai wohi usko test karta hai. Isliye jab hum white box testing karte hain to iske liye aapko test cases bhi likhne ki zarurat nahi hoti. Theek hai? और जो ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग होती है, ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग के अंदर यू डू टेस्टिंग ऑन द बेसिस ऑफ योर डाटा, ठीक है. आप अपनी प्रोडक्ट की फंक्शनैलिटी को चेक करते हैं, आप देखते हैं कि यार मेरी प्रोडक्ट की फंक्शनैलिटी कहती थी कि आउटपुट एक्सपेक्टेड आउटकम ए होनी चाहिए, तो आप अपनी एक्चुअल आउटपुट को देखते हैं यार ये ए प्लस वन तो नहीं आ रही, तो इफ द एक्चुअल आउटपुट इज ऑल्सो ए तो आप कहते हैं यार मेरा ये टेस्ट सक्सेसफुल हो गया. तो दिस इज वट वी डू इन ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग. वी आर नॉट इंटरेस्टेड एंड वी डू नॉट वॉन्ट टू नो हाउ द कोड इज इंप्लीमेंटेड, सो वी आर ओनली इंटरेस्टेड इन द फंक्शनैलिटी. एक और टेस्टिंग टाइप होती है जिसको हमने कहा था, दैट इज कॉल्ड इंक्रीमेंटल टेस्टिंग, ठीक है. इंक्रीमेंटल टेस्टिंग का थोड़ा सा वेरिएशन भी है जिसे हमने कहा था इंक्रीमेंटल थ्रेड टेस्टिंग. तो इंक्रीमेंटल टेस्टिंग क्या कहती है कि आपने एक मॉड्यूल बनाना शुरू किया हुआ था, उसके अंदर आपने कुछ काम किया, फिर आपने थोड़ा सा उसके अंदर और काम किया, यानी कि आपने एक और फंक्शनैलिटी उसके अंदर ऐड कर दिया, एक फंक्शन के अंदर कुछ चीज़ें चेंज की, तो आप देखते हैं कि यार ये जो मैंने नई इंक्रीमेंट में काम किया है ये अब उसको चल रहा है उसके साथ कि नहीं चल रहा. फिर इसी की एक स्पेशल टाइप है इंक्रीमेंटल थ्रेड टेस्टिंग, जो कि ये कहती है कि आपने अगर दो डिफरेंट मॉड्यूल्स को जोड़ा है, ठीक है, तो आप उन दो मॉड्यूल्स में से एक लॉजिकल पाथ बनाते हैं. फॉर एग्जाम्पल देर इज अ रिपोर्ट विच नीड्स टू कम्युनिकेट विद एचआर, यू नीड टू कम्युनिकेट विद अकाउंट्स एज वेल. तो आपने क्या किया कि एक लॉजिकल पाथ क्या बना, वो जो रिपोर्ट ने एक लॉजिकल पाथ बनाया विच इज सेइंग कि आपको एचआर और इसके थ्रू जाना है, तो आप उस रिपोर्ट को रन करेंगे, देखेंगे अगर सक्सेसफुल है तो आप कहते हैं कि इंक्रीमेंटल थ्रेड टेस्टिंग इज सक्सेसफुल. देन वी सॉ देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग, जिसके अंदर देयर इज लूप टेस्टिंग, देयर इज स्टेटमेंट कवरेज, देयर इज स्टेटमेंट डिसीजन कवरेज. सिमिलरली ब्लैक बॉक्स की हमने बहुत सी टाइप्स देखी, लेकिन एक चीज जो हमने ब्लैक बॉक्स की टाइप पढ़ते हुए डिस्कस की थी कि इन ईच टाइप ऑफ ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग व्हाट वी आर एक्चुअली टेस्टिंग इज द फंक्शनैलिटी ऑफ द प्रोडक्ट. सिमिलरली इंक्रीमेंटल और थ्रेड टेस्टिंग की हमने डिस्कस किया कि वॉट आर दे. देन अनदर थिंग दैट वी डू विच वॉज वेरी इंटरेस्टिंग दैट वी क्रिएटेड अ मैट्रिक्स बिटवीन दीज टाइप ऑफ टेस्टिंग एंड टेस्टिंग लेवल्स. हमने कहा जी जो व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग होती है दैट इज अप्लाइड एट यूनिट लेवल एंड इंटीग्रेशन लेवल एज वेल. फिर हमने कहा जो ब्लैक बॉक्स होती है दैट इज डन एट सिस्टम लेवल एंड एक्सेप्टेंस लेवल. और जो इंक्रीमेंटल टेस्टिंग होती है दैट इज डन एट इंटीग्रेशन लेवल, विच इज काइंड ऑफ अ कॉम्बिनेशन ऑफ व्हाइट बॉक्स एंड ब्लैक बॉक्स. देन इन टर्म्स ऑफ टेस्टिंग वी सेड के व्हेनेवर वी हैव टू डू ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग तो वी राइट टेस्ट केसेस. और इन टर्म्स ऑफ राइटिंग टेस्ट केसेस हमने आइडेंटिफाई किया कि यार पहली बात तो ये कि टेस्ट केसेस हम लिखते क्यों हैं, कि यू वॉन्ट टू राइट टेस्ट केसेज टू इंक्रीज योर एफिशेंसी, ठीक है. और आप टेस्ट केसेज हम इस फॉर्म में लिखते हैं कि एनी पर्सन, फॉर एग्जाम्पल यू हैव हायर मल्टीपल इंटर्न्स या यू हैव फ्रेश ग्रेजुएट्स जो कि आपने नए नए हायर किए, दे नो हाउ टू ऑपरेट कंप्यूटर्स, तो टेस्ट केसेस आप उन्हें दे देते हैं और कहते हैं यार इस प्रोडक्ट को आप टेस्ट करो. सो टेस्ट केसेस शुड बी सो डिटेल्ड कि एनीबडी हु कैन यूज कंप्यूटर्स एंड ही कैन रीड, यू नो, ही कैन रीड दैट टेक्स्ट, ही कैन बेसिकली द इंस्ट्रक्शन शुड बी सो डिटेल्ड कि वो इंस्ट्रक्शन को पढ़ता जाए और आपकी प्रोडक्ट की फंक्शनैलिटी को चेक करता जाए, ठीक है. तो जब हम टेस्ट केसेस लिखते हैं तो वी सेड कि फॉर ईच रिक्वायरमेंट यू कैन हैव मल्टीपल टेस्ट केसेस. एक रिक्वायरमेंट के लिए तो हमने कहा कि जी फॉर ईच रिक्वायरमेंट बेसिकली हम एक टेस्ट केस लिखते हैं, ठीक. फिर हमने एक और चीज़ डिस्कस की कि रिक्वायरमेंट और टेस्ट केसेस के दरमियान जो रिलेशनशिप होता है वो वन टू वन का भी हो सकता है,
वन टू एन का भी हो सकता है, एन टू वन का भी हो सकता है और एन टू एन का भी हो सकता है। वन टू वन का मतलब क्या है कि एक रिक्वायरमेंट के लिए आपने एक टेस्ट केस लिखा। वन टू एन का क्या मतलब है कि एक रिक्वायरमेंट इतनी कॉम्प्लेक्स थी कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें हो रही थी, तो आपने मल्टीपल टेस्ट केसेस लिखने पड़ गए। फिर आपने क्या कहा कि मल्टीपल रिक्वायरमेंट्स को एक टेस्ट केस भी कर सकता है। देन यू हैव अ कॉम्बिनेशन के जहाँ पे मल्टीपल रिक्वायरमेंट्स मल्टीपल टेस्ट केसेस के अंदर आप चेक कर रहे हैं और मल्टीपल टेस्ट केसेस शायद मल्टीपल रिक्वायरमेंट्स को देख रहे हैं। ओके, फिर हमने कहा कि जो टेस्ट केसेस लिखने की गाइडलाइंस होती हैं, और नॉर्मली टेस्ट केसेस लिखता कौन है, ही वुड बी समबडी हु हैज एन अंडरस्टैंडिंग अबाउट द फंक्शनैलिटी ऑफ द प्रोडक्ट एज वेल। यू डू नॉट हैव योर न्यू स्टाफ या अपने जूनियर्स को आप नहीं कहते टेस्ट केसेस लिखो, क्योंकि दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टास्क, क्योंकि योर टेस्ट केसेस शुड बी सच, दे शुड बी डिजाइन इन अ वे कि वो आपकी सारी रिक्वायरमेंट्स को टेस्ट करें, क्योंकि टेस्टिंग इज अ सोर्स जो कि आपको बताता है कि यार आपने प्रोडक्ट अब जो बना ली है वो सही है कि नहीं है। क्योंकि अगर आपके टेस्ट केसेस सही रहे, सक्सेसफुल रहनोगे, तो आपने कह दिया जी मेरी प्रोडक्ट ठीक है, वेयर एज आपके टेस्ट केसेस ऐसे थे जो कि प्रोडक्ट को सही तरह टेस्ट ही नहीं करते थे, तो टेस्टिंग वुड बी अ फेलियर। सो राइटिंग दीज टेस्ट केसेस इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड देन राइटिंग इज वन थिंग, देर इज अनदर थिंग जो हमने कहा था कि यू नीड टू वैलिडेट दोज टेस्ट केसेस। वैलिडेशन के अंदर आप क्या करते हैं, यू टॉक टू बेसिकली यू शो योर टेस्ट केसेस टू बिजनेस एनालिस्ट, टू यू टेल देम कि जी मेरा ख्याल में ये मैंने जो टेस्ट केस लिखे इस रिक्वायरमेंट के लिए, मेरे ख्याल में एक्सपेक्टेड आउटकम ये होनी चाहिए थी, डू यू थिंक इट्स राइट और रॉन्ग। तो यू बेसिकली वैलिडेट कि जो आपके टेस्ट केसेस हैं वेदर दे आर करेक्ट और नॉट। देन वी सेड के वी काइंड ऑफ डिफरेंशिएटेड बिटवीन अ गुड टेस्ट केस एंड अ बैड टेस्ट केस। हमने कहा कि देर शुड बी अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ डिटेल इन अ टेस्ट केस। द रीजन इज कि जो बंदा टेस्ट केस लिखता है, हो सकता है वो बंदा वो टेस्टिंग ना करे, ठीक है, तो आपका टेस्ट केस ऐसा होना चाहिए कि जो बंदा पढ़े उसको वो कॉन्टेक्स्ट सारा पता लग जाए। फिर हमने आइडेंटिफाई किया कि जब हम टेस्ट केसेस लिखते हैं तो देर आर मल्टीपल फील्ड्स दैट शुड बी इन अ टेस्ट केस। हमने कहा जी एक टेस्ट केस की यूनिक आईडी होनी चाहिए, टेस्ट डाटा होना चाहिए, एक्सपेक्टेड रिजल्ट का कॉलम होना चाहिए, एक्चुअल रिजल्ट का कॉलम होना चाहिए, टेस्ट स्टेप्स होने चाहिए, एंड देर वॉज एग्जॉस्टिव लिस्ट कि देर आर द मल्टीपल थिंग्स दैट यू कैन इंक्लूड, बट दोज आर द बेसिक थिंग्स दैट शुड बी इन अ टेस्ट केस। फॉलोइंग दैट वी मूव टू आवर टॉपिक ऑन सॉफ्टवेयर क्वालिटी एश्योरेंस, जिसके अंदर वी डिफाइंड वेरियस क्वालिटी कॉन्सेप्ट्स के व्हाट डू वी मीन बाय क्वालिटी। हमने डिफाइन किया कि यार जी क्वालिटी जो होती है ना, ये सॉफ्टवेयर की व्हेन यू मेक अ प्रोडक्ट, तो इसकी हर स्टेज के अंदर क्वालिटी होनी चाहिए। रिक्वायरमेंट गैदरिंग में भी क्वालिटी होनी चाहिए, डिजाइन में भी क्वालिटी होनी चाहिए, इंप्लीमेंटेशन भी, ओनली देन वी कैन से कि द प्रोडक्ट क्वालिटी इज गुड। सो वी सेड कि इट्स एन अम्ब्रेला एक्टिविटी, इट्स एवरीवेयर। देन वी सेड कि क्वालिटी इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी कैन मीन डिफरेंट थिंग्स फॉर डिफरेंट पीपल, सो वी नीड टू क्वांटिटेटिव मेजर ऑफ क्वालिटी के व्हाट डू वी मीन। सो हमें नंबर्स कैलकुलेट करने होते हैं, उसके लिए हमने कहा कि टेक्निक होती है, हम कहते हैं जी स्टैटिस्टिकल एसक्यूए वी डू। तो स्टैटिस्टिकल एसक्यूए अंदर वी कैलकुलेट डिफरेंट नंबर्स जिसके बेसिस के ऊपर वी कैन गेज कि वेदर वी आर इंप्रूविंग क्वालिटी और नॉट। और हमने देखा कि जी स्टैटिस्टिकल एसक्यूए के डिफरेंट टेक्निक्स हैं, उसके अंदर हमने कहा कि वन ऑफ द टेक्निक्स इज सिक्स सिग्मा। फिर हमने कहा कि जो हम डिफरेंट रिव्यूज कंडक्ट करते हैं, वी कैन ऑल्सो गेज देम, उनके भी हम कुछ नंबर्स कैलकुलेट कर सकते हैं, उसकी एफिशिएंसी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। देन वी डिस्कस्ड अ मेथड व्हिच इज कॉल्ड डिफेक्ट एम्पलीफिकेशन एंड रिमूवल मेथड, जो कि आपके डिजाइन टाइम और कोड जनरेशन के जो रिव्यूज हैं उसकी उनकी एफिशिएंसी को कैलकुलेट करता है। देन वी डिस्कस्ड व्हाट वी मीन बाय सॉफ्टवेयर रिलायबिलिटी, उसके अंदर वी डिस्कस डिफरेंट मैट्रिक्स, जिसको हमने कहा जी हमने मीन टाइम बिटवीन फेलियर डिस्कस किया, वी डिस्कस मीन टाइम टू फेलियर, और इसी तरह वी डिस्कस सॉफ्टवेयर अवेलेबिलिटी, व्हाट डू वी मीन बाय सॉफ्टवेयर अवेलेबिलिटी। So that was our discussion of software quality and, you know, statistical SQA. And in our last lecture on this course, we were closing in and we said ke jab aap apne product ke different diagrams banate hain, to uske different views hote hain. और उसके अंदर हमने बिहेवियरल व्यू भी देख लिया, हमने क्लास व्यू भी देख लिया, फिर हमने कहा जी दो और व्यूज होते हैं, एक व्यू को हम कहते हैं इंप्लीमेंटेशन व्यू, एक व्यू को हम कहते हैं एनवायरमेंट व्यू। इंप्लीमेंटेशन व्यू क्या बताता है कि आपकी प्रोडक्ट के कौन से कॉम्पोनेंट हैं, और उन कॉम्पोनेंट को इंप्लीमेंटेशन पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा कॉम्पोनेंट दूसरे किस कॉम्पोनेंट के ऊपर डिपेंडेंट है। वेर एज अगर आपको याद हो तो हमने कहा था कि जी सॉफ्टवेयर प्रोसेस मॉडल की जो आखिरी स्टेज होती है दैट इज डिप्लॉयमेंट, ठीक है। तो डिप्लॉयमेंट के अंदर हमारा कंसर्न ये होता है कि हमने विजुलाइज करना होता है कि यार ये प्रोडक्ट जब हमने डिप्लॉय करनी है कस्टमर साइड के ऊपर, तो वट विल बी द नोड्स फिजिकली, कौन से हार्डवेयर के ऊपर मेरा कौन सा कॉम्पोनेंट चलेगा, दैट इज डिप्लॉयमेंट, ठीक है। और उसके अंदर हम क्या करते हैं, रन टाइम के ऊपर जितने भी कॉम्पोनेंट्स यूज होंगे, ठीक है, वो सारे हम उन डिफरेंट नोड्स के अंदर रिप्रेजेंट करते हैं, एंड ऑन द बेसिस ऑफ दैट वी क्रिएट अ डिप्लॉयमेंट डायग्राम। सो टुडेज लेक्चर वाज अ वेरी क्विक रिव्यू और ओवरव्यू ऑफ दिस कोर्स ऑन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग 1, एंड वी हैव काइंड ऑफ यू नो डिस्कस्ड यू नो व्हाट वी हैव कवर्ड इन दिस कोर्स। सो अगेन दिस वाज इंट्रोडक्टरी कोर्स ऑन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, वेयर वी सेड
कि वी डिफाइन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, फिर हमने कहा जी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर एनालिसिस होता है, डिज़ाइन होता है, इम्प्लीमेंट, हमने कहा कि हर एक काम को करने का कोई तरीका है, और उस तरीके की बेसिस के ऊपर हमने डिफरेंट तरह के मॉडल्स डिस्कस किए हैं, हमने टेस्टिंग के तरीके डिस्कस किए, हमने कहा जी प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या होती है, एंड फ्यू थिंग्स विच वी हैव नॉट डिस्कस, फॉर एग्जांपल इम्प्लीमेंटेशन को हमने यहाँ पे डिस्कस नहीं किया, क्योंकि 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 इम्प्लीमेंटेशन वुड बी टेकन केयर ऑफ इन योर अदर कोर्सेज. सो दिस इज इट फ्रॉम सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वन, और आई थिंक वी हैव कवर्ड द कोर्स दैट वी decided at the beginning. And if you guys have any questions, then my email address is naveedahmed@comsets.edu.pk. So you can write me emails and you can ask me any questions about any of the content that we have covered. And best of luck in regards to this course and in regards to your degree. And thank you very much. Assalamu alaikum.